नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल श्री जी मेडिसिन में। दोस्तों, मैं आपका दोस्त डॉक्टर दिनेश प्रजापति आपका अपने यूट्यूब चैनल श्री जी मेडिसिन में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम बात करते हैं खांसी, जुकाम, बुखार, बदन दर्द, सर दर्द, नज़ले की दवाई के बारे में। लेकिन उससे पहले दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो पहले उसे सब्सक्राइब करें। दोस्तों, जो खांसी, जुकाम, बुखार, नज़ला, सर दर्द, बदन दर्द, ये बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन होता है। ये मौसम की वजह से या हमारे रहन सहन से आसपास में बहुत बैक्टीरिया वायरस होते हैं, या किसी एक दूसरे पेशेंट से हमें लग जाता है। तो दोस्तों, आज हम सबसे पहले इसमें जो इस्तेमाल होने वाली दवाई के बारे में बात करते हैं। दोस्तों, पहली दवाई है टैबलेट टाइकोल्ड। इसे लिफोर्ड कंपनी बनाती है। दोस्तों, ये आपको टैबलेट एक गोली सुबह, एक गोली शाम आपको खाना खाने के बाद लेनी है। दोस्तों, जो इसके साथ दूसरी दवाई लेनी है वो दवाई है लीकअप। इसको भी लिफोर्ड हेल्थ केयर ही बनाती है। दोस्तों, ये आपको एक गोली सुबह, दोपहर, शाम 3 समय लेनी है आपको। दोस्तों, जो तीसरी दवाई की बात करें हम, तो ये तीसरी दवाई के नाम है स्टेरॉइड मेडिसिन ओमनिकोटिल 5 mg में। इसको मैक्सुलस कंपनी बनाती है। दोस्तों, इसको भी सुबह, दोपहर, शाम 3 समय ही आपको लेना है। दोस्तों, चौथी दवाई की बात करें तो आपको लेना है कैप्सूल टेट्रासाइक्लिन 250 mg में। दोस्तों, ये आपको एक सुबह, एक शाम में आपको लेना है। और चौथी दवाई की बात करें तो उसका नाम है मोन्टेलुकास्ट LC या मोन्टेयर LC। ये कई नामों से मार्केट में अवेलेबल है, मिल जाती है किसी भी नाम से, कोई सी कंपनी का भी आप ले लीजिएगा। दोस्तों, इसकी एक गोली आपको रात को सोते समय खानी है। दोस्तों, जैसे जैसे ये दवाई मैंने बताई है, ये सब दवाई कॉम्बिनेशन में है और इसे सब मिला के सुबह शाम में बाकी 3 समय आपको ऐसे लेनी है खाना खाने के बाद। ठीक है दोस्तों, इसे दवाई खाने से आपका एक दिन में ही खांसी, जुकाम, बुखार, बदन दर्द सब ठीक हो जाता है। दोस्तों, आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।